हेलो दोस्तों, ये है लैपटॉप कंप्यूटर के साथ चलने वाले मिनी स्पीकर। इनके अंदर कोई भी साउंड नहीं आ रही है। कस्टमर कह रहा है कि मैंने काफ़ी दिनों से उठा के रखा हुआ था, लेकिन आज मैं चला रहा हूँ तो ये चल नहीं रहा है। तो चेक करते हैं इसमें क्या ख़राबी है। सबसे पहले हम इसको पावर देंगे, फिर इस पर ऑडियो चेक करेंगे। तो मैं इसको पावर देने के लिए अपने इस बोर्ड का यूज़ करूँगा। इसमें मेरे सप्लाई का एक्सटेंशन बोर्ड भी है और साथ में चार्जर भी है। तो इसको लगा देते हैं इसके अंदर। ठीक है दोस्तों, अब हम चेक करते हैं इसमें ऑडियो आ रही है या नहीं आ रही है। इसमें एक साइड हल्की हल्की ऑडियो आ रही है और दूसरी साइड नहीं आ रही है। तो ये खराबी ज़्यादातर दोस्तों, देखिए आप सुन रहे हैं, ये खराबी दोस्तों वॉल्यूम की है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि वॉल्यूम ख़राब है या नहीं है। सबसे पहले इसको ओपन कर लेते हैं। ये इसके अंदर वॉल्यूम लगा हुआ है दोस्तों। देखिए वॉल्यूम कम ज़्यादा कर रहे हैं तो खर खर की आवाज़ आ रही है। माइक रख के मैं आपको सुना देता हूँ। देखिए, तो इसका मतलब ये हुआ कि ये वॉल्यूम ख़राब है। तो दोस्तों इस वॉल्यूम को चेंज करेंगे और उसके बाद हम चेक करेंगे हमारा जो स्पीकर है काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। तो सबसे पहले हम इसको हटाते हैं और इसके वॉल्यूम को निकाल लेते हैं। इसके वॉल्यूम को निकालने का तरीका मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले आपको चाहिए एक आयरन। तो मैं आपको ये आयरन में ले आया हूँ दोस्तों, सोल्डरिंग आयरन। तो सबसे पहले मैं अपना हेल्पिंग हैंड ले आता हूँ। ये है जी मेरा हेल्पिंग हैंड। तो सबसे पहले मैं इसका वॉल्यूम चेंज करता हूँ। तो इसके लिए मैं लगा देता हूँ इसके अंदर, ताकि आप भी इसको अच्छी तरह से देख सकें। ये देखिए दोस्तों, ऑडियो आ रही है। देखो दोस्तों, पूरी ऑडियो आ रही है यहाँ। इसका मतलब आईसी ठीक है और स्पीकर भी ठीक है। दोनों स्पीकर भी ठीक है। इसका मतलब ये स्पीकर ठीक है, सिर्फ वॉल्यूम इसका ख़राब है। तो दोस्तों इसका वॉल्यूम को हम निकालेंगे। कैसे निकालेंगे? या तो डिसोल्डरिंग वायर से निकाल सकते हैं, या इसको वॉल्यूम को गर्म, सोल्डरिंग की जितनी भी पिनें हैं उसको गर्म करके इसको निकाल सकते हैं। जैसे कि एक पिन ये है, तो इसको यहाँ से वॉल्यूम को हल्का सा देखिए हाथ से खींचेंगे नीचे। देखिए ये वॉल्यूम निकल गया। और इसको नीचे से पकड़ेंगे और इन सारे पिनों को आयरन से सोल्डर इसका पिघाल देंगे। ये पिघल गया सोल्डर। देखिए दोस्तों, निकल गया ना। बहुत ही आसान है दोस्तों इसको निकालना। अब इन पिनों को हम कर लेते हैं फ्री और इसमें लगा देते हैं एक नया वॉल्यूम कंट्रोल। तो दोस्तों ये है नया वॉल्यूम कंट्रोल। ये मार्केट में कहीं भी मिल जाएगा, ज़्यादा महंगी आइटम नहीं है। इस पर लगाते हैं हम सोल्डरिंग फ्लक्स। देखिए किस तरीके से मैंने फ्लक्स लगाया। आप इसको वॉल्यूम को ऐसे इसके अंदर डिप करके निकाल लेंगे। अब इसका वॉल्यूम फिट करते हैं दोस्तों। ये मैं इसको हटाता हूँ। इस वॉल्यूम को इसके अंदर बैठाएंगे पहले। दोस्तों ये 5 पिन का वॉल्यूम है। देखिए इसको बैठ चुका है ये। अब इसके करते हैं सोल्डरिंग। दोस्तों नीचे से उंगली लगा के इस वॉल्यूम को पहले 2 पिनें फिक्स कर लेते हैं कोई, ताकि हमारा वॉल्यूम हिले ना या गिरे ना। देखिए सबसे पहले मैं ग्राउंड वाली पिन लगा लेता हूँ, एक लग गया। और इन बाकी पिनों को अब हम सोल्डर कर लेते हैं। दोस्तों हमारा वॉल्यूम चेंज हो चुका है। अब हम इसको एक बार टेस्ट कर लेते हैं कि हमारी ऑडियो आ रही है या नहीं आ रही है। तो इसको दोबारा पावर में लगाएंगे। देखिए दोस्तों एकदम बिल्कुल परफेक्ट ऑडियो आ गई। दोनों पॉइंट्स पर आ गई है। बहुत ही अच्छी ऑडियो आ रही है। ये देखिए, ये ग्राउंड है, ये राइट, ये लेफ्ट। तो दोस्तों
इस तरह से आप वॉल्यूम चेंज कर सकते हैं और अपना स्पीकर खुद ही ठीक कर सकते हैं। तो ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके बताएं और मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मुझे मोटिवेशन मिलता रहे और मैं इसी प्रकार आपके लिए अच्छी वीडियो बनाता रहूं। तो दोस्तों इस वॉल्यूम को भी मैं फिट कर देता हूं। तो दोस्तों अब इसको हम फाइनली टेस्ट भी कर लेते हैं। टेस्ट करने के लिए मैं ले आता हूं अपना प्लेयर। तो दोस्तों मैं अब आपको सॉन्ग सुनाऊंगा, लेकिन सॉन्ग रोक रोक कर सुनाऊंगा ताकि कोई कॉपीराइट का इशू ना आ जाए। देखिए ये वॉल्यूम बंद है। देखिए दोस्तों ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके बताएं और किसी विषय पर आप वीडियो चाहते हैं तो मुझे कमेंट करें और दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। थैंक यू वेरी मच वीडियो अंत तक देखने के लिए।